जी नाज़रीन, दैनिक सवेरा देख रहे हैं आप, मेरे साथ कैमरामैन गुलजार असरफ खान। और महकमा मौसमियात की पेशन गोई के ऐन मुताबिक श्रीनगर समेत कई इलाकों में मौसम ने अंगड़ाई लेना शुरू कर दी है और इस वक्त शहर श्रीनगर में हल्की बूंदाबांदी जो है वो शुरू हो चुकी है और तेज़ हवाएं जो भी हैं वो भी श्रीनगर में इस वक्त महसूस की जा रही हैं, जबकि छापड़ी फरोशों ने अपने सामान को भी ढांपना शुरू कर दिया है। महकमा मौसमियात की पेशन गोई के ऐन मुताबिक इस वक्त इस मौसम ने करवट बदली है और महकमा के मुताबिक आज शाम के बाद आने वाले 2 दिनों के दौरान वादी कश्मीर में गरज चमक के साथ छींटे, तेज़ हवाएं और बाज़ मुकामात पर जालाबारी होने की पेशन गोई की गई है। महकमा के मुताबिक इस दौरानिया में तमाम ज़राअत से वाबस्ता जो अफराद हैं उनसे कहा गया है कि वे इन अरसे के दौरान अपने बागात में अद्वियात का छिड़काव करना बंद कर दें। आपको बताते चले नाजरीन कि 2 रोज़ कबल इसी तरह की सूरत हाल जम्मू कश्मीर में देखने को मिली थी, जिस दौरान मूसलाधार बारिशों की वजह से पूरे जम्मू कश्मीर में जहां शदीद गर्मी से लोगों ने राहत की सांस ली थी, तो वहीं मूसलाधार बारिश के नतीजे में कई सड़कें और गली कोचे ज़ेरे आब आ गए थे, जिसकी वजह से लोगों को काफ़ी मुश्किलात का सामना भी करना पड़ा। शहर श्रीनगर के खानियार, मायसूमा और दीगर मुकामात पर सड़कें और गली कोचे पानी से भर गए और वो सड़कें जो हैं दरिया जैसी सूरत हाल पेश कर रही थी। और आपको बताते चले नाजरीन कि इस दौरान कई एक मुकामात से भारी नुकसान की भी इतला मौसूल हुई थी, क्योंकि श्रीनगर समेत बाज़ मुकामात पर जालाबारी भी देखने को मिली थी। और एक दिन की बीच में राहत और राहत के बाद अब महकमा मौसमियात की जानिब से पेशन गोई आने वाले 2 दिनों के दौरान इसी तरह की गई है, जिस दौरान आने वाले 2 दिनों के दौरान पूरे जम्मू कश्मीर में एक मरतबा फिर मगरबी हवाओं का जो असर है वो देखने को मिलेगा, जिस दौरान मूसलाधार बारिशें, गरज चमक के साथ छींटे और तेज़ हवाएं और बाज़ मुकामात पर जालाबारी की भी पेशन गोई की गई है। एक जानिब जहां महकमा की जानिब से ज़राअत से वाबस्ता अफराद से इस दौरानिए में अपने मेवा बागात पर अद्वियात के छिड़काव करने से गुरेज करने को कहा गया है, तो वहीं शोर-ए-आफाक झीले डल में भी शिकारा राइड की मनाही कर दी गई है, क्योंकि चंद रोज़ कबल जब इस तरह की सूरत हाल जम्मू कश्मीर में पेश आई थी तो उस दौरानिए में कुछ शिकाराज भी पलट गए थे। हालांकि SDRF की टीम की बर वक्त कार्रवाई के पेश नज़र उन शिकाराज को फ़ौरन रेस्क्यू कर दिया गया था, लेकिन सूरत हाल को मज़ीद बद से बदतर होने से बचने के लिए महकमा की जानिब से मुफादियामा में ये एडवाइज़री ज़रूर जारी कर दी गई है और इस दौरानिए में शिकारा राइड करने से शिकारा वालास को, सयाहों को और दीगर आम लोगों को मना कर दिया गया है। तो महकमा मौसमियात की पेशगोई के ऐन मुताबिक इस वक्त शहर श्रीनगर में हल्की बूंदाबांदी शुरू हो चुकी है, हवाओं का सिलसिला भी वक्फे से यहाँ पर जारी है और महकमा के मुताबिक आने वाले 2 दिनों के दौरान पूरे जम्मू कश्मीर में इस तरह की सूरत हाल देखने को मिलेगी, जिसके बाद मौसम में एक मरतबा फिर बेहतरी का इम्कान है। दैनिक सवेरा देखते रहिए।